He's got it. ଆଜି ଦିନିକିଆ ଉମରକୋଟ ଗସ୍ତରେ ଆସି ଛତିଶଗଡ଼ ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବିଜୟ ଶର୍ମା ସ୍ଥାନୀୟ ବ୍ୟବସାୟୀ ଲାଭାର୍ଥୀ ଏବଂ ବିଜେପି କର୍ମୀଙ୍କ ସହ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ଯୋଜନା ସମ୍ପର୍କରେ ଆଲୋଚନା କରିବା ସହ ଦୁଇ ରାଜ୍ୟ ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ସମ୍ପର୍କ ଦେଶର ସୁରକ୍ଷାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ବିଜେପି ସପକ୍ଷରେ ଜନମତ କରିବାକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆହ୍ୱାନ ଦେଇଛି। ସମଗ୍ର ଦେଶରେ ନିର୍ବାଚନ ବିଗୁଲ ବାଜି ସାରିଥିବାବେଳେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦଳ ମଧ୍ୟରେ ନିର୍ବାଚନକୁ ନେଇ ତତ୍ପରତା ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି। ଆଜି ଛତିଶଗଡ଼ ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବିଜୟ ଶର୍ମା ଆକାଶ ମାର୍ଗରେ ନବରଙ୍ଗପୁର ଜିଲ୍ଲା ଉମରକୋଟସ୍ଥିତ ବିଜୁ ପଟ୍ଟନାୟକ ଷ୍ଟାଡିୟମରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ ଏବଂ ସେଠାରୁ ବିଜେପି କର୍ମୀଙ୍କ ସହ ଏକ ମୋଟରସାଇକେଲ ରାଲି ମାଧ୍ୟମରେ ସହର ପରିକ୍ରମା ସାରି ସ୍ଥାନୀୟ ଏକ ହୋଟେଲ ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରଥମେ ଜିଲ୍ଲାର ବିଭିନ୍ନ ବ୍ଲକରୁ ଆସିଥିବା ବ୍ୟବସାୟୀଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ। ଛତିଶଗଡ଼ ରାଜ୍ୟ ଉପରେ ଉମରକୋଟ ବ୍ୟବସାୟୀ ବହୁମାତ୍ରାରେ ନିର୍ଭର କରୁଥିବାରୁ ଆଗକୁ ସେମାନଙ୍କ ବ୍ୟବସାୟରେ ସୁବିଧା ପାଇଁ ଛତିଶଗଡ଼ ସରକାର ବିଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହାତକୁ ନେବ ବୋଲି ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କହିଥିବା ବେଳେ ବ୍ୟବସାୟୀଙ୍କ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତରରେ ରାଜ୍ୟରେ ବିଜେପି ସରକାର ଆସିଲେ ଧାନର ମୂଲ୍ୟ ଛତିଶଗଡ଼ ଭଳି 3100 ଟଙ୍କା କରାଯିବ ବୋଲି ଉମରକୋଟ ବିଧାୟକ ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଗଣ୍ଡ କହିଛନ୍ତି। ପରେ ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରୁ ଆସିଥିବା ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବା ସହ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ଯୋଜନା ସମ୍ପର୍କରେ ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ଏବଂ ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ଲୋକଙ୍କ ହିତ ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର କାମ କରିବ ବୋଲି କହିଥିଲେ। ସେପଟେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ସବ୍କା ସାଥ ସବ୍କା ବିକାଶ ସବ୍କା ବିଶ୍ୱାସ ବୋଲି ନାରା ଦେଉଥିବା ବେଳେ ଏପଟେ ଉମରକୋଟ ବିଜେପି ସମ୍ବିଧାନର ଚତୁର୍ଥ ସ୍ତମ୍ଭ କୁହାଯାଉଥିବା ସାମ୍ବାଦିକମାନଙ୍କୁ ଅପମାନ କରିବା ସହ ଅଣଦେଖା କରୁଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ଆଜିର ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଦଳର ପରିଚାଳନା କମିଟିଙ୍କ ବ୍ୟବହାର ସାମ୍ବାଦିକମାନଙ୍କୁ ମର୍ମାହତ କରିଛି। ସେପଟେ ନିର୍ବାଚନ ବିଗୁଲ ବାଜିବା ପରେ ଆଦର୍ଶ ଆଚରଣ ବିଧି ଲାଗୁ ହେବା ପରେ ମଧ୍ୟ ବିଜେପି ଦଳର ଦଳୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ନେତାମାନଙ୍କ ହୋର୍ଡିଂ ସହ ସହରରେ ଦଳୀୟ ବାନା ଲାଗିଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସାମ୍ବାଦିକମାନଙ୍କୁ ଅପମାନିତ କରିବା ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସାରା ବିଶ୍ୱ ବିଭିନ୍ନ ଖବର ଜାଣିପାରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସାମ୍ବାଦିକମାନଙ୍କ ଖବର ପ୍ରସାରଣ ଯୋଗୁଁ ହିଁ ଦେଶର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଆଜି ବିଶ୍ୱର ଜଣେ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ନେତା ହୋଇପାରିଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାଙ୍କ ଏଭଳି କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀ ନାପସନ୍ଦ କରିଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। ପରେ ଏକ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ଯୋଜନାକୁ ଲୋକଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚାଇବାରେ ବାଧା ଉପୁଜାଉଥିବା ସହ ଟାର୍ଗେଟ୍ କରି ଛତିଶଗଡ଼ ରାଜ୍ୟ ସହ ତୁଳନା କରି ଦେଖିବାକୁ କହି ଫେରିଯାଇଛନ୍ତି। तरीके से भाजपा चुनाव के समय काम नहीं करती, यह तो राजनीतिक सामाजिक पार्टी है, आप ये मान लें। हम साल भर काम करते हैं। अभी ये जो योजना बनी है विगत 4 महीनों से चल रही है, विभिन्न नेतागण विभिन्न प्रदेशों के दौरे पर जा रहे हैं और वहाँ विभिन्न वर्गों से मुलाकात कर रहे हैं। इसी तारतम्य में मुझे इस क्लस्टर की बैठक में आना था जिसमें मेरा व्यापारीजनों से भेंट थी, लाभार्थियों से भेंट थी, कार्यकर्ताओं से भेंट थी और उसके बाद घर घर का संपर्क है। सर, आप अभी जो लाभार्थी और व्यवसायी के साथ बात किए उसमें से आपको क्या कुछ उनके क्या प्रॉब्लम था, क्या सॉल्व करने के लिए कुछ वादा किए? निस्संदेह GST के संदर्भ में बातें कही गई हैं, वह तकनीकी काफ़ी तकनीकी बातें हैं, मतलब एक पक्ष ऐसा है तो दूसरा पक्ष और भी है। उन्होंने कहा कि GST, लेकिन 40 लाख तक टर्नओवर जिसका होता है उसको GST लगता नहीं है। छोटे छोटे दुकानदार किसी को GST की चिंता करने की जरूरत नहीं, मतलब मैं अगर कोई दुकान चला रहा हूँ किसी चौक चौराहे पर तो मुझे GST की चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मेरा 40 लाख टर्नओवर नहीं जा रहा है तो बस ठीक, मुझे कोई वहाँ GST भरने की जरूरत नहीं होती। बड़ा जब व्यवसाय आपका होता है तो उस दिशा में आपको GST भरना होता है,
ये टैक्स प्रॉपर मिलता रहे सरकार को तो फिर गरीबों के लिए, गरीबों के कल्याण के लिए योजनाएं होती हैं। एक कथा है, एक दो लाइन का ये है, मतलब दोहा है कहें रामायण का। तो रामायण में दशरथ जी जाते हैं भगवान राम जी के पास कि भगवान आप वापस चलो, आपने पिता की आज्ञा से घर छोड़ दिया है, वहाँ संभालेगा कौन। तो राम जी कहते हैं मैं तो नहीं जा रहा हूँ, तो संभालो तुम राजपाट अभी, और ये बताओ कि कर की क्या व्यवस्था कर रखी है तुमने, कर की क्या व्यवस्था कर रखी है तुमने। तो बोले कि मैं क्या कहूँगा, आप बताएं कैसे करना है। तो भगवान राम कहते हैं उनको कि बरसत हर्षत सब लखें, करसत लखे न कोई, और तुलसी प्रजा सुभाग से भूप भानु सो होए। बरसता है तब सब हर्ष के साथ देखते हैं, जब करसता है तो कोई नहीं देखता। अर्थात तुलसी जी, तुलसीदास जी कह रहे हैं कि प्रजा के सौभाग्य से जो भूप है अर्थात राजा है, वह भानु की तरह होना चाहिए, सूरज की तरह होना चाहिए, कि जब सूरज हमारे त्वचा से भी कर ले लेता है, सूरज किसी भी जल राशि से कर ले लेता है, और वहाँ जहाँ आवश्यकता हो वहाँ पर बारिश कर देता है, तो जिस जल राशि से कर ले रहा लिया जा रहा है उसको पता भी नहीं चलता है, और जहाँ पर हमारे त्वचा से भी कर लिया जाता है हमको पता भी नहीं चलता है। इस तरीके से कर का कहीं पता नहीं चलना चाहिए, लेकिन जब उसकी बारिश हो तो हर्ष होना चाहिए। तो बरसत हर्षत सब लखें, करसत लखें न कोय, वो कर पता नहीं चलना चाहिए, ऐसा कर व्यवस्था करिए। ऐसा किसने कहा, भगवान राम ने कहा। तो भगवान राम मतलब हम रामराज की बात करते हैं तो तार्किक बात होती, ऐसे कर की व्यवस्था करने के लिए कहा। मुझे लगता है कि ऐसे ही कर की व्यवस्था की दिशा में हमारा देश बढ़ रहा है, धीरे धीरे ऐसे सिस्टमेटिक टैक्स आने लग जाएगा सरकार के पास और फिर अच्छे काम होने शुरू। उमरकोट रू जितेंद्र कुमार दास रिपोर्ट, उत्कल मेल टीवी।